100 लोगों का एक कबीला, एक हाथी को मार लेंगे तो 2-4-5 दिन का खाना तो उनका निपट जाएगा ना। वो 100 खरगोश मारते थे लेकिन वो एक हाथी को नहीं मारते थे। हाथी न छुप सकता है, न तेज भाग सकता है। हाथी का शिकार करना सबसे ज़्यादा आसान, फिर भी हाथी फल फूल रहे हैं क्योंकि आपने उनको गणेश जी से जोड़ दिया। एक डर बना दिया कि अगर हाथी को नुकसान हो सीधे गणेश जी को गुस्सा आएगा। गणेश जी को गुस्सा है, गणेश जी के पप्पा हैं शिव जी, सोचो तुम्हारी क्या दुर्गति होगी। और अभी बचे हुए, आपने खरगोश को नहीं जोड़ा, आपने चूहे को जोड़ दिया क्योंकि चूहे इंसानी लोगों के बीच में रहते हैं। आपने गाय को जोड़ दिया, आपने बैल को नंदी बना दिया। तो आपने हर जानवर से अपने आप को इस तरीके से जोड़ दिया है और हर जानवर को एक भगवान से जोड़ दिया है कि वो सुरक्षित रहे।